हमारे चैनल न्यूज फ्लाइट स्टडी पॉइंट में द प्लेस ऑफ लर्निंग। आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं इलाहाबाद हाई कोर्ट का ARO सहायक समीक्षा अधिकारी का जो स्टेज 2 एग्जाम होने वाला है, इसके बारे में हम कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको डिस्कस करेंगे। इसमें क्या क्या टेस्ट होते हैं, कितने मिनट का होता है, क्या आपको मैटर दिया जाएगा टाइप करने के लिए, इसका पे स्केल क्या होगा, ये सारा कुछ आज डिस्कस करने जा रहे हैं। तो स्टेज 2, जैसा कि आपको पता है कि इलाहाबाद हाई कोर्ट ने सहायक समीक्षा अधिकारी ARO की 277 सीटों पे वैकेंसी निकाली थी, जिसका एग्जाम आपका 24 फरवरी 2019 को हो चुका है। 24 फरवरी 2019 को आपका ARO का एग्जाम हो चुका है। इसका आंसर की भी आ चुकी है और इसका जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है ये मैंने पिछले वीडियो में डिस्कस कर चुका हूं। यदि किसी को मेरा एक्सपेक्टेड कट ऑफ देखना हो तो मेरे लिंक बॉक्स में जाकर वहां पे पार्ट 1 का वीडियो देख सकता है कट ऑफ का। उसके बाद हम लोग डिस्कस कर रहे हैं सेकेंड पार्ट स्टेज 2, यानी कि इसमें क्या क्या होगा। पहला आपका जो होगा वो वर्ड प्रोसेसिंग, उसके बाद आपका होता है डाटा एंट्री, उसके बाद होता है कंप्यूटर ऑपरेशन। ये आपका तीनों को कंबाइन करके जो लिखा है वो लिखा है कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट। जो आपका नोटिफिकेशन आया है उसमें आपको लिखा गया है कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट, यानी कि कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट का तात्पर्य ये है कि आपको टोटली फोकस करना है टाइपिंग पे, क्योंकि वहां पे आपको टाइपिंग टेस्ट ही होगा। आपको कॉल किया जाएगा टाइपिंग टेस्ट के लिए और आपको डाटा एंट्री करना होगा। और वो डाटा एंट्री किस पे करना है, तो इसके लिए आपको सबसे पहले वर्ड प्रोसेसिंग, आपको वर्ड को कैसे प्रोसेस करना है, कैसे उसको टाइप करने आना चाहिए MS वर्ड से। आपका जो MS वर्ड, माइक्रोसॉफ्ट का जो MS वर्ड है उसको आपको ओपन करना है। उसके बाद आपको दिया जाएगा टाइपिंग टेस्ट के लिए। जो इसका टाइमिंग है, इस टेस्ट का जो टोटल टाइमिंग है वो केवल 15 मिनट है। 15 मिनट में आपको टाइम दिया जाएगा टेस्ट करने के लिए। और इस टेस्ट का जो टोटल मार्क्स है, टोटल जो नंबर है, वो जो नंबर है वो आपको होगा 50 मार्क। आपका 50 मार्क्स का पेपर होगा। उसमें जो आपका पासिंग नंबर है, यानी कि जो क्राइटेरिया है वो 33% है। 33% का मतलब होता है लगभग 17 नंबर, यानी आपको 50 नंबर में 17 नंबर आपको मिनिमम लाना है, ताकि मिनिमम 17 नंबर पासिंग मार्क्स है। यदि 17 नंबर लाएंगे तभी आप नेक्स्ट स्टेज के लिए आपका सिलेक्शन होगा, अदरवाइज नहीं होगा। तो टाइपिंग टेस्ट आपका होगा, वो टाइमिंग कितनी होगी 15 मिनट। आपको 50 मार्क्स का होगा टेस्ट, उसमें आपको 17 नंबर मिनिमम लाना कंपलसरी है। तो यदि कोई लड़का जिसकी टाइपिंग स्पीड 15 to 70 वर्ड पर मिनट हो, 15 to 17 वर्ड पर मिनट हो, तो इस स्पीड से यदि कोई टाइपिंग करेगा तो वो 17 नंबर गेन कर सकता है। जनरली यदि कोई बंदा एक उंगली से भी टाइप करता है तो 12 से 14 की स्पीड वो प्राप्त कर लेता है। यदि आप थोड़ा सा टाइपिंग प्रैक्टिस किए होंगे तो उसमें जो आपका स्पीड है वो आपको 20 to 25, 20 से 25 वर्ड पर मिनट, यानी कि एक मिनट में आपको 20 से 25 शब्द वर्ड आपको टाइप करने हैं। इस रेशियो से आप लेके चलेंगे तो आपका जो मार्क्स है वो डेफिनेटली आपको 30 to 35 के बीच में आ जाएगा और आप इस टेस्ट के लिए क्वालिफाई कर जाएंगे। और सेकेंड बात ये आती है कि क्या मैटर टाइप करना है, क्या आपको जो आयोग वाले हैं वो क्या मैटर देंगे। तो मैटर जो दिया जाएगा वो आपको एक कोर्ट का ऑर्डर दिया जाएगा। जैसा कि आपको पता है कि हाई कोर्ट में आपको जो ऑर्डर होते हैं वो ऑर्डर आपको एक दिया जाएगा टाइप करने के लिए। तो उसका जो फॉर्मेटिंग होता है, जो फॉर्मेट होता है, उस पे आपको प्रैक्टिस करने की जरूरत है। क्योंकि यदि आप उस पे प्रैक्टिस कर लेंगे तो आप जाहिर सी बात है कि वहां पे आपका जो स्पीड है वो मेंटेन रहेगा। और स्पीड के साथ प्लस आपका जो एक्यूरेसी है वो स्पीड प्लस एक्यूरेसी, आपको ध्यान देना है स्पीड प्लस एक्यूरेसी पे।
यदि आप स्पीड के साथ साथ एक्यूरेसी पे फोकस करेंगे तो वो आपके लिए ज्यादा बेटर होगा आपको 17 नंबर गेन करने के लिए, क्योंकि आपका जो सिलेक्शन होगा वो आपका स्टेज 1 का मार्क्स और प्लस टाइपिंग टेस्ट मार्क्स दोनों कंबाइंड होने के बाद ही आपका जो फाइनल सिलेक्शन का रिजल्ट आएगा। तो जो आपका ऑर्डर मैटर दिया जाएगा वो किस टाइप का मैटर दिया जाएगा वो हम डिस्कस करने जा रहे हैं। तो अभी हम लोगों ने डिस्कस किया टाइमिंग के बारे में, कितना टाइमिंग होगा, कितना मिनिमम क्वालिफाई करना है नंबर के लिए। तो अब आपका जो मैटर है वो आपको ओपन करना है MS वर्ड। आपको जो कीबोर्ड दिया जाएगा, कीबोर्ड वो आपको क्वार्टी की आपको दिया जाएगा, यानी कि ये आपका कीबोर्ड होता है जिसका जो आपका ऐसे आपका कीबोर्ड होता है जिस पर जो यहाँ पे नंबर्स होते हैं ऐसे बने होते हैं। आपका इसमें 105 की वर्ड होते हैं। इसमें आपके यहाँ पे Q होता है, यहाँ पे W, यहाँ पे E, यहाँ पे R, यहाँ पे T, यहाँ पे इसको हम बोलते हैं क्वार्टी की। तो ये आपका एक क्वार्टी कीबोर्ड आपको दिया जाएगा। इससे आपको MS वर्ड पे आपको टाइप करना है। तो जो कोड का ऑर्डर होता है उसका जो फॉर्मेट होता है वो आपका इस तरीके से होता है, कोड ऑर्डर फॉर्मेट। तो इसमें क्या रहेगा, पहला रहेगा कोड ऑर्डर, उसके बाद क्या होता है केस। यहाँ पे आपको केस नंबर लिखा होगा, केस नंबर। उसके बाद आपका जो होगा वो पेटिशनर होता है कि जो आपका पेटिशनर है वो क्या है, वो उसका नाम क्या है ये लिखा होगा। फिर उसके बाद इसमें जाता है रिस्पोंडेंट। इसके बाद होता है रिस्पोंडेंट। इसके बाद जो फोर्थ होता है वो होता है काउंसिल ऑफ पेटिशनर। इसके बाद जो होता है फोर्थ आता है आपका, ये आपका फर्स्ट है केस नंबर, सेकंड है पेटिशनर, थर्ड है रिस्पोंडेंट। आपका जो फोर्थ है वो इसके नीचे लिखेंगे हम लोग, वो आपका आएगा काउंसिल ऑफ पेटिशनर। जो आपका फिफ्थ है वो आपका आएगा काउंसिल ऑफ रिस्पोंडेंट। यहाँ पे आपका आएगा काउंसिल ऑफ रिस्पोंडेंट, ये आपका। इसके बाद जो 6 में है वो आपको पूरा आपको जो मैटर है वो मैटर टाइप करना होगा। तो इस टाइप का एक मैटर आपको दिया जाएगा MS वर्ड पर टाइप करने के लिए। तो मेरी सलाह ये है कि आप नेट से 2 से मिनिमम 4 to 5, 4 से 5 कोड ऑटो कॉपी डाउनलोड करिए, उसको आप MS वर्ड पे टाइप करने की कोशिश करिए, क्योंकि जितना आप स्पीड करेंगे उतना आप अच्छे से वहां पे एक्यूरेसी मेंटेन कर पाएंगे, क्योंकि जितना ज्यादा आप एक्यूरेसी करेंगे उतना ही आपके लिए अच्छे नंबर गेन करने में जरूरत होगी। यदि आपको आज का जो वीडियो था वो स्टेज 2 के बारे में था, यदि हमारे वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसको प्लीज सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, लाइक करिए, और यदि कोई दिक्कत हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। इसी के साथ धन्यवाद।